वेलकम टू ऑफिसर जोन। आज हम करेंगे नवंबर मंथ के डेज एंड थीम। ये सभी एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट कंटेंट है। इसमें से 1 या 2 नंबर आपके हर एग्ज़ाम में संभव है। चलो शुरू करते हैं। 1 नवंबर वर्ल्ड वैगन डे, विश्व शाकाहारी दिवस। 1 नवंबर को वर्ल्ड वैगन डे, विश्व शाकाहारी दिवस मनाया जाता है। 2 नवंबर इंटरनेशनल डे फॉर इम्प्यूनिटी फॉर क्राइम अगेंस्ट जर्नलिस्ट, पत्रकारों के खिलाफ अपराधों में के दंड मुक्त समाप्त अंतर्राष्ट्रीय दिवस। उसके बाद आते हैं 6 नवंबर इंटरनेशनल डे फॉर प्रिवेंटिंग द एक्सप्लॉयटेशंस ऑफ एनवायरनमेंट इन वर्ल्ड एंड आर्म कॉन्फ्लिक्ट, युद्ध और सशस्त्र में पर्यावरण के शोषण को रोकने के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। 6 नवंबर को इंटरनेशनल डे मनाया जाता है फॉर प्रिवेंटिंग द एक्सप्लॉयटेशंस फॉर एनवायरनमेंट इन वॉर एंड आर्म कॉन्फ्लिक्ट। 7 नवंबर इंटरनेशनल कैंसर अवेयरनेस डे, राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस। 7 नवंबर को नेशनल कैंसर अवेयरनेस डे मनाया जाता है। 8 नवंबर इंटरनेशनल डे फॉर रेडियोलॉजी, अंतर्राष्ट्रीय रेडियोलॉजी दिवस मनाया जाता है। इसकी थीम आप बहुत इम्पोर्टेंट है, इसको आप जरूर याद रखिए। स्पोर्ट्स इमेजिंग। 8 नवंबर इंटरनेशनल डे फॉर रेडियोलॉजी, स्पोर्ट्स इमेजिंग। 9 नवंबर लीगल सर्विसेज डे, कानूनी सेवा दिवस। 9 नवंबर लीगल सर्विसेज डे, कानूनी सेवा दिवस। 10 नवंबर वर्ल्ड साइंस डे फॉर पीस एंड डेवलपमेंट। 10 नवंबर वर्ल्ड साइंस डे फॉर पीस एंड डेवलपमेंट, शांति के विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस। थीम ओपन साइंस, लीविंग नो वन बिहाइंड, वर्ल्ड साइंस डे फॉर पीस एंड डेवलपमेंट 10 नवंबर। 11 नवंबर वर्ल्ड एजुकेशन डे। 11 नवंबर वर्ल्ड एजुकेशन डे, राष्ट्रीय शिक्षा दिवस। 12 नवंबर पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टिंग डे। 12 नवंबर पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टिंग डे, लोक सेवा प्रशासन दिवस। 13 नवंबर वर्ल्ड काइंडनेस डे। 13 नवंबर वर्ल्ड काइंडनेस डे, विश्व दयालुता दिवस। 16 नवंबर नेशनल प्रेस डे, राष्ट्रीय प्रेस दिवस। 16 नवंबर नेशनल प्रेस डे, राष्ट्रीय प्रेस दिवस। 17 नवंबर इंटरनेशनल स्टूडेंट डे, अंतर्राष्ट्रीय छात्र दिवस। 17 नवंबर को हम मनाते हैं इंटरनेशनल स्टूडेंट डे, अंतर्राष्ट्रीय छात्र दिवस। ये बहुत इंपॉर्टेंट। 17 नवंबर नेशनल इप्लेसी डे, नेशनल इप्लेसी डे, राष्ट्रीय मिर्की दिवस। 17 नवंबर को राष्ट्रीय मिर्की दिवस मनाया जाता है। 17 नवंबर को एक और दिवस मनाया जाता है, वर्ल्ड डे फॉर रिमेम्बरेंस फॉर रोड ट्रैफिकिंग विक्टिम्स। वर्ल्ड डे फॉर रिमेम्बरेंस फॉर रोड ट्रैफिकिंग विक्टिम्स। ये हर नवंबर के हर तीसरे संडे को मनाया जाता है। इस बार थर्ड संडे 17 नवंबर को था, इसलिए ये 17 नवंबर को मनाया गया। विश्व सड़क यातायात पीड़ितों के लिए दिवस 17 नवंबर। 18 नवंबर वर्ल्ड नेचुरोपैथी डे, वर्ल्ड नेचुरोपैथी डे, विश्व प्राकृतिक चिकित्सा दिवस। 18 नवंबर को हम विश्व प्राकृतिक चिकित्सा दिवस मनाते हैं। 19 नवंबर इंटरनेशनल मेंस डे, अंतर्राष्ट्रीय पुरुष दिवस। 19 नवंबर को इंटरनेशनल मेंस डे, ये हर किसी को पता ही होगा। 19 नवंबर को एक और दिवस मनाते हैं और इसकी थीम बहुत इंपॉर्टेंट है, वर्ल्ड टॉयलेट डे,
विश्व शौचालय दिवस 19 नवंबर को। इसकी थीम है लिविंग नो वन बिहाइंड, लिविंग नो वन बिहाइंड। 20 नवंबर यूनिवर्सल चिल्ड्रन डे, सार्वभौमिक बाल दिवस। 20 नवंबर को यूनिवर्सल चिल्ड्रन डे मनाते हैं, सार्वभौमिक बाल दिवस। 25 नवंबर इंटरनेशनल डे फॉर एलिमिनेशन फॉर वायलेंस अगेंस्ट वुमेन। 25 नवंबर को इंटरनेशनल डे फॉर एलिमिनेशन फॉर वायलेंस अगेंस्ट वुमेन, महिलाओं के खिलाफ हिंसा के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस। महिलाओं के खिलाफ हिंसा के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस 25 नवंबर। इसकी थीम ऑरेंज द वर्ल्ड जनरेशन इक्वेलिटी स्टैंड अगेंस्ट रेप। ये ऑरेंज द वर्ल्ड जनरेशन इक्वेलिटी स्टैंड अगेंस्ट रेप। 25 नवंबर को इंटरनेशनल डे फॉर एलिमिनेशन ऑफ वायलेंस अगेंस्ट वुमेन। ये थे हमारे डेज एंड थीम्स। आप इनको 1 या 2 बार देखिए, आपके बहुत ही काम आएंगे और ये हर एग्ज़ाम में आपको 1 से 2 मार्क्स पक्का दिलवाएंगे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू।